बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कुक विद शमीम में आपका वेलकम है। आज की रेसिपी है बढ़ती ठंडी में होने वाले इन्फेक्शन, वायरल कफ, सर्दी, बुखार, खांसी को दूर करने के लिए आयुर्वेदिक काढ़ा। उसके लिए हमें चाहिए 2 गिलास पानी, पानी को हम हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। पानी बॉईल हो चुका है, इसके अंदर हम ऐड कर देंगे थोड़ी सी कलौंजी, 10 काली मरी, 5 लौंग, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, थोड़ी सी अदरक, थोड़े से तुलसी के पत्ते, थोड़ा सा गुड़, हाफ टी स्पून हल्दी, 1 पिंच जितना काला नमक। ये पानी को हम तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये हाफ ना हो जाए, यानी हमने 2 गिलास पानी डाला है तो 1 गिलास जितना बच जाना चाहिए। ये काढ़ा मैं मेरी मम्मी के लिए बना रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको भी शेयर कर दूं ताकि आपको भी हेल्प हो जाए। अब इसे हम कवर करके रख देंगे लो फ्लेम पे। ये देखिए, ये पानी हाफ हो चुका है, 1 गिलास जितना हमें चाहिए था उतना हमें मिल चुका है। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। ये रेडी हो चुका है आयुर्वेदिक काढ़ा। ये 1 दिन का डोज है। इसे आपने सुबह ब्रेकफास्ट के बाद और रात में सोते समय चाय की तरह गर्म करके पी जाना है, सिप सिप करके। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपनी दुआओं में मुझे याद कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।